तो वेलकम बैक टू माय न्यू अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को 50 प्लस वायरल साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ, जिसे यूज करके अपनी वीडियो को इंटरेस्टिंग बना सकते हो, वो भी फ्री में। तो गाइस ये सारे साउंड इफेक्ट फ्री हैं, तो गाइस ये अपनी वीडियो में यूज कर सकते हो। तो कुछ वायरल साउंड इफेक्ट का डेमो दे देता हूँ, जिसे डाउनलोड करने में आप लोगों को आसानी होगी। तो ये सारे साउंड इफेक्ट आप लोगों ने सुन ही लिया होगा। बताता हूँ कि इन्हें डाउनलोड कहाँ से करना है। डाउनलोड करने का प्रोसेसिंग एकदम सिंपल है। आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाना है, वहाँ पे हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी। आप लोग वहाँ पे डाउनलोड कर लेना।